आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप अपना और परिवार का कोरोना बीमारी से हमेशा के लिए बचाव कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी तक इसका इलाज नहीं मिल पाया है, लेकिन बचाव हो सकता है अगर हम कुछ खास बातों का ख्याल रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, जान लेते हैं किस तरीके से हम इस बीमारी से अपना बचाव कर सकते हैं। इसके लिए आपको अदरक लेना होगा। अदरक को अच्छे से वॉश करके इसको छील लें, और या तो आप इसे मिक्सी में डालकर इसे पीस लें या फिर आप इसे ग्रेट कर सकते हैं। दोनों ही तरीके से आप इसको इस्तेमाल में ला के इसका आप जूस निकाल कर तैयार कर लें। जूस का सेवन अगर आप दिन में 3 या 4 बार करते हैं तो आपको किसी भी तरीके की कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आप जूस का सेवन नहीं कर सकते तो अदरक के छोटे टुकड़े करके आप 3 से 4 लीटर पानी में उबाल कर रख लें और उसे रूम टेम्परेचर पर छोड़ दें। याद रखें कि आपको इस पानी को फ्रिज में नहीं रखना है, और जब भी आपको दिन में प्यास लगे तो आप इस अदरक वाली पानी का ही सेवन करें, क्योंकि रोज़ अदरक का पानी या फिर जूस पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। हर रोज़ इसे पीने से सर्दी, खांसी और वायरल इन्फेक्शन जैसी बीमारियों का खतरा हमेशा के लिए कम हो जाता है। अदरक का सेवन स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी होता है। अदरक में इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट के अलावा और भी कई पोषक तत्व होते हैं जो सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से निजात दिलाने में हेल्प करते हैं। अदरक का जूस या फिर पानी आप ले सकते हैं। अगर आप ये नहीं कर सकते तो सुबह आप अदरक के छोटे टुकड़े कर लें और उसे चबा चबा कर खाएं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो बच्चों को आधा चम्मच अदरक का रस ले लें और उसमें 2 या 3 चम्मच थोड़ा सा गुनगुना पानी मिक्स करके भी दे सकते हैं छोटे बच्चों को। और आप इसका ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों को थोड़ा सा ये कड़वा लगेगा, तो इस तरीके से बच्चों को दे सकते हैं। और अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ख्याल रखेंगे तो अपने और अपने परिवार को कोरोना बीमारी से बचा सकते हैं। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि और लोग भी इससे फ़ायदा उठा सके। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ।